ਕਰਾਂਗਾ ਸਰਦਾਰ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਰਾਏ ਸੂਬਾ ਆਗੂ ਉਹ ਵੀ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਸੰਗਤਾਂ ਪ੍ਰਤੀ ਰੱਖਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਰਦਾਰ ਸਤਨਾਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਅਜਨਾਲਾ ਸੂਬਾ ਆਗੂ ਜਮਹੂਰੀ ਕਿਸਾਨ ਸਭਾ ਪੰਜਾਬ ਉਹ ਤਿਆਰ ਹਨ ਜੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰ ਮੇਰੀਆਂ ਪੈਣਾ ਮਤਾਵਾਂ ਗੱਜ ਕੇ ਬੁਲਾਓ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰੋ ਮੈਂ ਤੇ ਬੇਨਤੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਕਿ ਲਗਭਗ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਤ ਦੇ ਕਰੀਬ ਹੋ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪਸੀ ਲੜਾਈ ਸ਼ੁਰੂ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਸੱਤਾ 'ਚ ਬੈਠੀ ਹੈ ਉਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਸੀ ਲੜਾਈ ਸ਼ੁਰੂ ਹੈ ਆ ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਿਨ ਹੋਏ ਇੱਕ ਦੋ ਦਿਨ ਹੀ ਹੋਏ ਨੇ ਮੇਘਾਲਿਆ ਦੇ ਰਾਜਪਾਲ ਦਾ ਬਿਆਨ ਆਇਆ ਕਿ ਇਹ ਉਹ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਦੇ 300 ਸਾਲ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਭੁਲਾਉਂਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਾਲੀ ਨਾ ਮੋੜਿਓ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੇਖ ਲਓ ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਹਵਾਹੀ ਕੀਤੀ ਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਬਹਾਦਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਨਾ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ 300 ਸਾਲ ਹੀ ਨਹੀਂ 550 ਸਾਲ ਤੱਕ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਦੇ ਸ਼ਾਸਨ ਤੱਕ ਹਾਲੇ ਤਿਕਰ ਲੋਕ ਭੁੱਲੇ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਣਗੇ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਣਗੇ ਇਹ ਉਹ ਕੌਮ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਦੀ ਔਰ ਇਹ ਉਹ ਕੌਮ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਭਾਜੀ ਪਾਈ ਨੂੰ ਮੋੜਦੀ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕੋਈ ਘਬਰਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਡੇ ਕਦਾਵਰ ਨੇਤਾ ਨੇ ਰਾਜਨਾਥ ਜੀ ਜਿਹਦਾ ਕੱਦ ਪਾਰਟੀ ਮੁਤਾਬਕ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਵੀ ਉੱਚਾ ਹੈ ਉਹਨੇ ਵੀ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਗੱਲ ਮੁਕਾਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਹਾਇਕ ਇੱਕ ਇੱਥੋਂ MLA ਨੇ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਹਰਿਆਣੇ ਤੋਂ ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਯੁੱਧ ਛਿੜਿਆ ਹੋਇਆ ਔਰ ਉਹ ਕਿਉਂ ਛਿੜਿਆ ਹੋਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਇਸ ਤਾਕਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਬੁਲਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਤੱਤੇ ਨੇ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਠੰਡੇ ਨੇ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਕਵਾਂਗਾ ਨੌਜਵਾਨ ਸਾਡੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸਾਡੇ ਨੇ ਜੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਕਿਤੇ ਵੱਖਰੀ ਸਟੇਜ ਵੀ ਲਾਈ ਹੋਊ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹੀ ਆਖਿਆ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਗੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਂ ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਖਤਮ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਗੂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬੜੀਆਂ ਤੱਤੀਆਂ ਉਹ ਸਿਰਫ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਬੜਾ ਉਹਦਾ ਪੱਖੀ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਜਦ ਉਹ ਸਿਆਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜਰਨੈਲ ਇਹ ਰਹਿਣਗੇ ਸਾਡੇ ਆਗੂ ਇਹ ਰਹਿਣਗੇ ਫਿਰ ਲਕੀਰ ਵਾਲੀ ਵਿਚਲੀ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਆਗੂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਉਹ ਇਹ ਸਾਬਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਬੜਾ ਤੱਤਾ ਬੋਲਦਾ ਮੈਂ ਬੜਾ ਕੌਮ ਦਾ ਰਾਖਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਨੇ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਟੇਜਾਂ ਤੋਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਆਖ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਨਾਲ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਵੱਖਰੇ ਨੇ ਇਹ ਸੁਨੇਹਾ ਕਿਉਂ ਲਾਉਣੇ ਬਾਰ ਬਾਰ ਕਿ ਨੌਜਵਾਨ ਵੱਖਰੇ ਨੇ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਜਿੱਦਣ ਬਾਰਡਰ ਤੋੜੇ ਨੇ ਛੰਮੂ ਤੋਂ ਲਾ ਕੇ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਝੂਠ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰੇ ਉੱਥੇ ਬਹਿ ਗਏ ਸੀ ਬਾਰਡਰ ਛੰਮੂ ਦਾ ਤੋੜਿਆ ਵੀਡੀਓ ਕਢਾ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ ਛੰਮੂ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਕੌਣ ਅੱਗੇ ਸੀ ਮੈਂ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਰਾਏ ਆਪਣਾ ਨਾਂ ਦੱਸਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਸੀ ਮੋਹਰੇ ਹੋ ਕੇ ਤੋੜਦੇ ਆ ਬਾਰਡਰ ਔਰ ਇੱਥੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਰੋਕਿਆ ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰੇਮ ਸਿੰਘ ਪੰਗੂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਬਾਕੀ ਆਗੂ ਰਸ਼ ਕਰਕੇ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਗਏ ਸੀ ਅਸੀਂ ਆ ਕੇ ਰੋਕਿਆ ਬਿਨਾਂ ਸਪੀਕਰ ਤੋਂ 2 ਘੰਟੇ ਸਟੇਜ ਚਲਾਈ ਹੈ ਟਰਾਲੀ ਵਾਲੀ ਸਟੇਜ ਵੀ ਮਗਰੋਂ ਲੱਗੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਆਈ ਜੀ ਇੱਥੇ ਬੈਠਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਅਸੀਂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਵੀਡੀਓ ਕਢਾ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ ਉਸ ਦਿਨ ਦੀ ਸਭਾ 10 ਵਜੇ ਦੀ ਅਤੇ ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆਪਾਂ ਉੱਥੇ ਬਹਿ ਗਏ ਮੈਂ ਵੀ ਬੱਤੀਆਂ 'ਚੋਂ ਇੱਕ ਹੈ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ ਬਾਰਡਰ ਤੋੜ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਬੱਤੀ ਤੋੜ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਇਹ ਔਰ ਉਹ ਨੌਜਵਾਨ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸੀ ਸਾਰੇ ਨੌਜਵਾਨ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਆਏ ਹਾਂ ਫਿਰ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿਵੇਂ ਬਖਰੇਵਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨ ਸਾਡੇ ਨੇ ਵੀਰੋ ਸਾਡੇ ਨੇ ਉਹ ਔਰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਉਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਬਜ਼ੁਰਗ ਆਗੂ ਸਾਡੇ ਨੇ ਫਿਰ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਆਗੂ ਇੱਥੋਂ ਆ ਕੇ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂ ਅੱਜ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈ ਸਾਰਾ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨ ਨਾਲ ਹੈ
और नौजवान कहते हैं और असी मीटिंगा कर रहे हैं, मीटिंगा कर रहे जाके नगर नगर, क्योंकि 23 का प्रोग्राम दिता होया, एक इतने बॉर्डर से पहला प्रोग्राम नौजवान आन, दूजा प्रोग्राम क्योंकि मैं दुआबे तो आना है, दुआबे दे विच शहीद भगत सिंह का नगर है, उत्थे दा प्रोग्राम दिता है, एक हुसैनी वाला का दिता है। और असी जदों नौजवानों नूं कहिंदे हैं, और कल्ला पंजाब का नौजवान नहीं, कल मैं राजस्थान सी संगरिया, 10 तरीक नूं कलकत्ते सी बंगाल दे विच, 12 तरीक नूं बांदा सी यूपी दे विच, नौजवानों नूं जदों कहिंदे हैं कि तुसी नाल हो, वो कहिंदे तुसी आवाज़ तां देवो, दिल्ली नूं आवांगे इदां ही आवांगे, 26 नूं जिदां आए सी उस तों वध के आवांगे, तो फिर नौजवान किदां वखरे ने, साडे ने, साडे नाल ने। इस करके इस गल का जरूर ध्यान रख्या करो, और साडे बच्चे ने, मैं एक गल जरूर कहूँगा, कई बार जोश चा के कोई फैसले काली च हो भी जाते हैं, पर मैं इस गल का हामी हाँ कि अज भी पंजाब का एक एक बच्चा कहिंदा है कि इस अंदोलन विच तुहाडे नाल है, और सारे भारत का एक एक बच्चा कह रहा कि तुहाडे नाल है। और ये भी गल आखी ने, मैं तो कई बुद्धिजीवियों की गल भी सुनी है, उन्होंने ये भी गल आखी है कि जो युद्ध हो जरनैल बदले नहीं जाते, जरनैल यही रहनगे, आप इन्हां दे नाल हाँ, तो फिर बखरेवा कोई नहीं। अज तो बाद मैं अपील करता उन्होंने बुलारियां जिहड़े स्टेजां तो बखरेवे की गल करते हैं, वो तुहाडे हित दे नहीं हो सकते, ना अंदोलन दे, ना पंजाब दे, ना भारत के किसान दे, जिहड़ी बखरेवे की गल करते हैं। इस करके कोई बखरेवे की गल ना करिया करो, बेनती है, एक एक बच्चा साडा साडे नाल है, साडे धियां पुत्र ने, साडे नाल ने हो, और जिहड़े स्टेजां तो हो सकता है कोई बकरी स्टेज तो तत्ता ठंडा बोल जाए और वह कह जाए कि आगू माड़े ने, मैं भी गल कहांगा वीरो अंदोलन जितना है, सारे तो माड़े बनने तैयार हैं, पर जित हो जाए अंदोलन की, यह भावना है, जित के जाइए, मर जावे, मर जावे इदा नहीं मुड़ांगे, पर अंदोलन जित के जावे, अंदोलन जित के जावे। इस करके इन गलों का ध्यान रख्या करो, बार बार जदों इतों को आगू बोलता उन्हों भी यह बेनती करांगे, इदा की गल ना करया करो बखरेवे वाली। अज वो बजुर्ग बच्चे सारे इकट्ठे ने, जिदा मेरे भरा पहला बलजीत ने कहा, जो स्टेट सैकटरी सन, उन्होंने कहा कि साढ़े ही बच्चे ने, वो आ जोड़े बजुर्ग बैठे इन्हों के बच्चे ने, असी भी थोड़े बच्चे ही हैं, साढ़े गांव बच्चे ने, इदा ही चलती परंपरा, अपने धियां पुत्र की रोजी रोटी लिए हर एक बजुर्ग कोशिश करता है, उसकी जर जमीन बचाने की कोशिश करता है। और मैं गल कहां, मैं बहुत बार गया स्टेज तो, सब तो बड़ा मित्र हुंदा पुत्र दा प्यो, सब तो बड़ा मित्र, जिहड़े अगलां बगलां ते खड़े हुंदे ना, वह हरेक पुठे काम नूं कहिंदे चलो चल कोई गल नहीं, कख नहीं हुंदा देख लांगे, पर प्यो कहिंदा पुत्र नूं, पुत्रा आ कम ना करी जिंदगी च घाटा खा लेंगा। क्यों कहिंदा, क्योंकि उन्हें घाटा खाधा हुंदा, वह कहिंदा जिहड़ा घाटा मैं खाधा मेरी औलाद ना खावे, मेरा पुत्र ना खावे यह घाटा। इस करके उड़ा बजुर्ग शिक्षा दिंदा है, तो उस बजुर्ग की गल तत्ती ना समझिया करो, जे कोई बजुर्ग आगू कह दे कोई गल तो यह समझिया करो कि वह साढ़े माँ बाप ने, तो माँ प्यो नूं फिक्र हुंदा है, वह कदे अपने पुत्र नूं झिड़कदा है, कदे दबकदा है, कहिंदे मीं दा तिलकिया तो मापिया का झिड़किया, कदे गुस्सा ना करो, कदे गुस्सा ना करो, वह इंसान कामयाब होगा। तो जिहड़ा गुस्सा करूगा कि मैनू क्यों कह दिता है, मैं कह देवा मेरे नाल जिन्ने आगू ने बत्ती उन्होंने विच लगभग 25-26 तो मेरे तो बड़े ने उम्र दे विच, को 5-4 जिहड़े मेरे हाणी ने, तो जिहड़े उम्र च बड़े ने उन्होंने अधिकार है, जे वह मैनू झिड़क भी देन तो मैं समझदा कि वह मेरे भले वास्ते कहणगे, मेरे फायदे वास्ते कहणगे। इस करके कदे इदां दी गल, कई बार मीडिया च यह गल आ जाती, कोई आगू के मूहों गल निकल जाती, वो गल नूं बार बार मीडिया चक्की फिरदा, वो चकते ने लोग जिहड़े शरारती ने, वो आगू की फिर मिट्टी पलीत कर सुट्टदे, कदे उहनूं कुछ कही जांदे, कदे कुछ कही जांदे। मैं एक गल कहां, जिहड़ी सरदार रुलदा सिंह जी ने गल कही कि 50-50 साल हो गए लड़दियां नूं, साडे आगू सारे इदां दे ही ने, राजेवाल साहब ने, दिल्लेवाल साहब ने, दर्शनपाल जी ने, बजुर्ग आगू ने,
सतनाम सिंह बहरू ने, बलदेव सिंह सिरसा ने, बुजुर्ग आगू ने जिन्होंने घालना काली जिंदगी। तो मैं एक गल कहांगा, नौजवान काले जरूर हो जाते हैं। ओ वीरो, शहीद ऊधम सिंह ने 21 साल बाद बदला लिया सी, 21 साल बाद चेक करके देखो इतिहास, 21 साल लगा रहा, जेल भी गया वापस भी आया, पर प्रण रखिया कि मैं इहदा बदला लेना है। 21 साल अंदोलन च रहा हो, 21 साल ते तुहानूं तां हले 6 महीने होए, हुणे काले आ ते चक दिओ फटे दे दिओ कौल, आ कर देंगे ऐं, उहदे गोडा धर देंगे, आ कर देंगे। वीरो थरमा रखो, धीरज रखो। मैनू हुणे मीडिया वाला एक वीर पुछ रहा सी वी जे अंदोलन लम्मा चले ते सरकार नूं फायदा कि तुहानूं फायदा है, अंदोलन नूं फायदा है। मैं क्या, सानू खासकर पंजाब वालियां नूं फायदा है, जिन्ना लंबा चले, जिन्ना लंबा चले। क्यों? मैं वीरो जदों कलकत्ता गया उत्थे एक लेडी डॉक्टर सी जिन्हें ऑर्गनाइज़ किया प्रोग्राम, सोशल वर्कर सीगे, कोई पोलीटिकल पार्टी नहीं सी, उन्हें वो सारी पंचायत उन्हें बुलाई सी, वो हिंदी थोड़ी बहुत समझती तो बोलती सी, उन्हें इदा क्या कहती, मैं सल्यूट कर दी हैं पंजाब नूं, सल्यूट कर दी हैं जिन्हें इस भारत के लोगों नूं, किसानां नूं, मजदूरां नूं उठाया सुत्तियां नूं कि उठो अज लड़ने की वारी है, सल्यूट कर दी हैं। तो वीरो जिन्ना लंबा चलू उहदा मतलब यह है कि 8 महीने हो चले, इन्हां लोगों ने एक पत्ता भी नहीं तोड़िया। एक हरियाणे वाला वीर मेरे नाल बांधा गया, यूपी इतों 700 किलोमीटर से बांधा, उत्थे पंचायत गए, वो जो गड्डी गए रात नूं, वो कहिंदा भी असी जे हरियाणे वालियां ने पंजाब जाना हुंदा सी ना, कुछ लोगों की धारणा इदां सी कि लोग तो बड़े खतरनाक ने, असी नहीं जाना, पर इस अंदोलन ने अज वो बनाती छवि कि हर घर च रिश्ता नज़र आउंदा, हर घर च भाई खड़ा नज़र आउंदा, पंजाब दे विच इस अंदोलन ने कायम किया। तो फिर यह तुहाडी प्राप्ति नहीं, तुहाडी जित नहीं, तुसीं जित रहे हो, रोज़ जित रहे हो, एक एक दिन जिन्ना जुड़ रहा उन्ना तुसीं जित वल वध रहे हो, रोज़ जित रहे तुसीं, फिर कि गल है जे लंबा चल जू चले। जिन्ना चिर मेरिया मावां भैणां बैठिया वो कहिंदे ना भाई चलूंगी तेरे नाल, जिन्ना चिर मर्जी हुण चल ला, भाई मोदी नूं कहांगे भाई चल, भाई जिथे नूं चलना चल, लै चलांगे तेरे नाल, ऐदां ही मोहरे खड़ के चलांगे तेरे, ऐदां ही बगावत करके चलांगे तेरी, ऐदां ही तेरे कम्मां नूं रोक के चलांगे, ऐदां ही तेरे बुरे कम्मां नूं फुल स्टॉप करके चलांगे, ऐदां ही मोहरे डट के रहांगे, ऐदां ही चढ़दी कला च रहो। कोई घबराउण दी गल नहीं, कोई नौजवान सातों बखरा नहीं, सारे नौजवान साडे ने, और जे कोई नौजवान बखरी गल होई भी साडे ही ने, साडा ही फर्ज बनता है। जे साडा कोई बच्चा धी पुत थाने चलिया जाए गलती करके, कि उन्हें छुड़ाउण नहीं जांदे, कहने ना भी साडा है, कोई गल नहीं, विचारक बखरेवे हो सकते हैं, पर हैगे तो आपां पंजाब दे जाए सारे, इस भारत दे जाए सारे, फिर कट्ठे होके लड़ना, कोई गल नहीं, कट्ठे होके लड़ांगे, तकड़े होके लड़ांगे, कट्ठे रहो, एकता जबाला है, एकता बना के रखो, कोई दूजी गल नहीं करनी। जिहड़ा बुलारा इतों की गल करता इतों आके बखरे पाउंदी, उहदी गल नूं कट दिया करो, जां सुनिया कर दिया करो। मैं तो एक सिक्ख्या बजुर्गों को, चंगी गल नूं पल्ले बन लो, माड़ी नूं उत्थे छड़ दिओ, कोई गल नहीं, पर दिल इरादा साडा दृढ़ होना चाहीदा, असीं जित वल वधना, बस अपनी जित दी निगाह होनी चाहीदी, साडी मंजिल इक है, उस मंजिल वाल निगाह होनी चाहिए है। फिर चढ़ती कला चो ना हो कि नहीं, सारे नहीं हथ खड़े कर दे, चढ़ती कला चो बस, फिर बोले सो निहाल। हाँ, मैं एक भुल गया सी, सरदार बलदेव सिंह जी एक नवा कानून लिया पंजाब हूँ, आ 4 मार्च नूं नोटिफिकेशन किया सरकार ने, LRC मंगी है, लैंड रिकॉर्ड सर्टिफिकेट, भी कण खरीदा, बिल्कुल ना घबराओ, किसी नहीं किसी पटवारी, किसी मंडी वाले, किसी आड़ती, किसी ने फर्द नहीं देनी, एक एक दाना चुकावे, इन्हों की संघी नप के चुकावे, घबराने की लड़ नहीं, किसी ने कोई फर्द नहीं देनी। तकड़े होके लड़ना, बस चढ़ती कला च रहना, ठीक है।
मैं दो तीन नारे लवावगा चढ़दी कला के नारे लाने बस ठीक है। किसान मजदूर एकता, किसान मजदूर एकता, बोले सोनिहाल। जेड़े भीर ने हाथ नहीं खड़े किए फिर मैं कहूंगा ढेंदी कला च ने चढ़ती कला च, बोले सोनिहाल। ऐदा ऐदा रहना चढ़ती कला च। वाहगुरु जी का खालसा, वाहगुरु जी की फतेह। बहुत बहुत धन्यवाद जी।